तो आज आ गए हैं वापस से एक नई वीडियो लेकर के। यार आप लोग कहोगे महीने महीने बाद नज़र आता है लड़का। यार क्या करें यार, टाइम नहीं मिल पाता। अब बार बार क्या ही मतलब टाइम का बहाना भी दिया जाए। अगर आप में से कोई सॉफ्टवेयर इंजीनियर है मेरी तरह तो मेरा दर्द आप पक्का समझ सकते हो। फिर ऐसे ही होता है यार। वीकेंड तो मतलब समझ लो सो के निकलता है। काम करने के बाद एक ही चीज़ याद आती है, वो है नींद। खैर, इसको रखते हैं आगे साइड में। मेन मुद्दे पे आते हैं। तो आज का टॉपिक है, कुछ दिन पहले नहीं, एक महीना पहले जब मैंने वो वीडियो पुरानी मेरी डाली थी तो उसमें मैंने बताया था मेरी बाइक में, मेरी बुलेट में, मेरी क्लासिक में एक दिक्कत आ रही थी कि पीछे से आ रही थी आवाज़। वो आवाज़ थी अजीब सी, ची ची समथिंग। उसको मैं इस वीडियो के साथ अटैच कर दूंगा। मैंने उसकी एक रिकॉर्डिंग बना ली थी। उस वीडियो के साथ मैंने नहीं लगाई थी, मैंने सोचा इसकी एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बनाएंगे जब प्रॉब्लम हो जाएगी हमारी रिजॉल्व। तो जी, प्रॉब्लम मेरी रिज़ॉल्व हो चुकी है। बीच में मेरे को जैसे तैसे बस एडजस्ट करके मैंने उसको करा लिया सर्विस सेंटर पे ले जा करके। दिक्कत क्या थी वो भी अभी बताएंगे हम आपको। तो अभी सीन ये है कि वो जो आवाज़ थी, मेरे को कुछ लोगों ने कमेंट्स में बोला था कि उनको भी ये प्रॉब्लम है। तो मैंने सोचा यार चलो वीडियो बनाई जाए। अभी थोड़ी सी फुर्सत मिली है, क्रिसमस का टाइम है, काम थोड़ा सा कम है, तो निपटा लेते हैं इसको भी। सही है ना? अच्छा, नेक्स्ट वीडियो जो इसके बाद आने वाली है वो थोड़ी सी डिफरेंट होगी। मतलब हमारा जो ग्रुप है, हम 4 बंदे हैं, हम प्लान कर रहे हैं एक ट्रिप। कहाँ की वो भी मैं बताऊंगा, उसके लिए कुछ प्रिपरेशन होगी। बाइक पे नहीं जा रहे, हम गाड़ी में जाने वाले हैं और हम जा रहे हैं कहीं पहाड़ों में। तो गेस करके बताना ज़रूर कमेंट्स में कि क्या लगता है हम कहाँ जाने वाले हैं। जिसका सही होगा उसको एक शाउट आउट अगली वीडियो में, ठीक है? तो अभी देखो, हम दिख ही रहे हैं आपको फिलहाल। ये रॉयल एनफील्ड वाली हमने शर्ट पहन ली है, ऊपर अपनी राइडर जैकेट पहन लिया है, मतलब साफ़ है। ये ग्लव्स भी रखे हैं, तो मतलब साफ़ है। अभी हम निकलने वाले हैं राइड पे। तो राइड पे हम क्यों निकलने वाले हैं, मैं सोच रहा हूँ कि खुद से बताने से अच्छा कि बाइक में क्या दिक्कत थी और वो कैसे रिजॉल्व हुई है, खुद से बताने से अच्छा वहीं सर्विस सेंटर पे जाया जाए और जिसने ठीक करी है उससे बात करी जाए। उसको आज इंट्रोड्यूस कराया जाए आपके साथ। सही। ताकि उससे एक फ़ायदा होगा कि आप लोगों में जिसको भी ये दिक्कत आ रही है, क्योंकि ये बाइक में बहुत कॉमन सी चीज़ है, ये आवाज़ ना आती है चेन से आती है या फिर ब्रेक से आती है। दोनों में से कोई सा भी रीज़न हो सकता है, या फिर टाइमिंग जो होती है चेन की, उस वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न हो सकता है। जब मैंने पहले बाइक दिखाई थी, सबसे पहले सर्विस हुई थी, तब उन्होंने बोला कि आपकी बाइक से आवाज़ इसलिए आती है क्योंकि उसकी चेन ढीली है। हमने टाइट कर दी है, मैंने कहा चलो ठीक है। आवाज़ फिर भी बंद नहीं हुई। फिर उसके बाद मैंने दोबारा दिखाई तो उनको कई बार, तो मतलब मैं 3-4 बार दिखा चुका हूँ, उनको समझ नहीं आ रही थी कई बार। तो कई लोगों को तो आवाज़ ही नहीं आ रही थी। तो इस बार जब मैं लेकर गया तो इस बंदे को खड़ी बाइक में डबल स्टैंड पे लगा कर भी वो आवाज़ आ गई। पहले गियर में बाइक डाली, पहिया घूमने लगा, उसको वो आवाज़ आ गई। वो लेकर गया, उसने ठीक करी। पहले टाइमिंग की दिक्कत थी, उसने वो सेट करी, तो आवाज़ में फ़र्क आया, कम हो गई लेकिन फिर भी आ रही थी। तो इस बार उसके भी नोटिस में नहीं आ पाई जब कम हुई। मैंने निकाली वहाँ से, मैंने कहा एक बार चला करके देखते हैं। तो जब मैंने चलाई तो वो आवाज़ फिर से आ रही थी। मैंने उसको दिखाया, मैंने उसको पीछे बिठाया, मैंने कहा चलो भैया मैं आपको घुमा के लाऊँ। तो तब उसको देखा, उसने देखा तो आवाज़ अभी भी आ रही थी। तो फिर उसने वो बाइक रखी, उसने कहा कि अब टाइम लगेगा। तो मैंने बाइक वहाँ छोड़ी, मैं वहाँ पर रुक नहीं पाया था, वरना मैं ये वीडियो तब भी बना लेता। क्योंकि अब उस टाइम मेरा ऑफिस चल रहा था। मैं ऑफिस छोड़ के बीच में बाइक वहाँ पर छोड़ कर आया था। तो फिर इसलिए थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, इसलिए मेरे को वापस घर आना पड़ा था। घर आ कर के फिर जब वो काम हो गया, 2-3 घंटे लगे थे, फिर उसके बाद मैं दोबारा गया था बाइक लेने के लिए। तो उस दौरान पर क्या हुआ क्या नहीं हुआ ये मैं आपको उन्हीं से पूछवाता हूँ। बस डील इतनी है कि जब अभी मैं सर्विस सेंटर पे जा तो रहा हूँ, वो इंसान जिसने ठीक करी है बाइक, वो बंदा मिल जाए। ठीक है? तो दुआ करते हैं मिल जाए। चलें। अभी मैं बाइक बाहर निकालूंगा ना, एक छोटा सा क्लिप और लगाऊंगा बीच में, तब बना लेता हूँ। तो एक नई चीज़ लगी है वो दिखाता हूँ, ठीक है? चलो। तो एक क्लिप तो आप ये देख लो। ये देखो बाइक का कवर, देखो कितना गंदा हो रहा है, कितना ज़्यादा मतलब गंदा है। अगर आपको दिख रहा होगा वीडियो में, तो
मैं ये नहीं दिखा रहा हूँ कि बाइक का कवर कितना गंदा हो रहा है, इसका मतलब ये है कि बाइक का कवर इतना गंदा है तो सोचो उसने बाइक को कितना गंदा होने से बचा दिया है। तो बाइक का कवर लगाने का ना बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, ठीक है। लेकिन ये वो स्पेशल चीज़ नहीं है जो मैं बता रहा था, वो इसके अंदर है, वो मैं दिखाऊंगा कवर हटाने के बाद। बाइक से कवर हम हटा करके देखते हैं बाइक कितनी साफ़ है कितनी गंदी है। अभी आप देखो फ़र्क देखो कवर में और बाइक में। लिटरली इस बाइक को मैंने 3 हफ्तों से हाथ तक नहीं लगाया, उसके बाद भी इतनी साफ़ है। क्योंकि ये गंदा है, क्योंकि इसने सारी मिट्टी अपने ऊपर रोक ली। फ़ायदा देख रहे हो कवर होने का, ये फ़ायदा होता है। अब क्या है, जो हल्की बहुत गंदी भी हो रही है ना, उसके लिए एक माइक्रोफाइबर क्लॉथ रखो। इस वाली बाइक लेना अगर आपके पास ये मैट कलर में है तो माइक्रोफाइबर क्लॉथ ही यूज़ करना, इसके अलावा कोई और सा मत यूज़ करना, वरना कलर ख़राब कर सकते हो, स्क्रैच पड़ सकते हैं। इसको बस कुछ नहीं करना, एक बार वाइप कर दो, ख़त्म, चमक गया। मेहनत देखो कितनी कम लगी। अभी ज़रा हम बाइक को बाहर निकालते हैं, ठीक है। उससे पहले ये देखो जो मैं नई चीज़ बता रहा था वो है ये लगा हुआ है एक हमारा बॉटल होल्डर। तो जैसे मैं जिम वगैरह जाता हूँ अकेले, तो अब बंदा बाइक चलाएगा या बॉटल पकड़ेगा, अपना शेकर पकड़ेगा, तो यहाँ पर आ जाता है वो। अगर आप लॉन्ग राइड पे जा रहे हो, ठीक है, प्यास तो सबको लगती है, यहाँ पर आप अपना पानी खुद कैरी कर सकते हो बाज़ार से बार बार ख़रीदने की जगह। और ख़रीदोगे भी तो कहाँ रखोगे उसको, यहाँ रख सकते हो, सही जगह है। अगर ये किसी को चाहिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा, जहाँ से मैंने ख़रीदा है अमेज़ॉन से, उसी का लिंक डाल दूँगा, आप भी वहाँ से बाय कर सकते हो। बाइक को बाहर निकालते हैं, थोड़ा सा साफ़ सुथरा करते हैं, फिर उसके बाद चलते हैं शोरूम की तरफ। जी तो यहाँ पर मैंने बाइक स्टार्ट कर दिया ताकि थोड़ी देर गर्म हो जाए, तब तक हम उसको साफ़ कर लेते हैं कपड़े से। अच्छा, तो जो ट्रिप की मैं बात कर रहा था वो मैं इस बाइक पे नहीं करने वाला, वो मैं करने वाला हूँ उधर वो सामने खड़ी ना गाड़ी, उसमें करने वाला हूँ। हम जाने वाले हैं मनाली कुछ दिनों में, होपफुली 27 को हम जाएंगे और 2 तक वापस आ जाएंगे। तो उसका भी एक अलग ब्लॉग बनेगा, वो भी मैं बनाऊँगा, तो जिसको इंटरेस्ट होगा वो डेफिनेटली ज़रूर देखना। हाँ, बाइक का नहीं होगा, बुलेट का नहीं होगा, बट वो एक अच्छा ब्लॉग ज़रूर होगा। इसके लिए मैं आपको अपनी गारंटी देता हूँ कि एक वो पक्का अच्छा ब्लॉग होगा, ठीक है। अभी देखो मेरे को कितना करना पड़ रहा है, बस ज़रा सा कपड़ा मार रहा हूँ, पूरी बाइक आराम से साफ़ हो रही है। मेहनत कितनी बच रही है, सिर्फ इसलिए क्योंकि कवर चढ़ा हुआ था। कवर भी अगर आपको चाहिए तो मैं इस कवर का लिंक भी डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप वो भी देख लेना, आप अपने लिए ख़रीद सकते हो। तो आपने वो आवाज़ सुन ली थी ना, कैसी आवाज़ आ रही थी, पीछे वाली क्लिप में मैंने लगा रखी थी। तो अब आपके पास अगर बाइक है और आप बाइक लगा रहे हो या नहीं भी हो, आवाज़ ऐसी ना बहुत इरिटेट करती है। बाइक से सिर्फ एक ही आवाज़ आती है अच्छी लगती है, वो होती है उसके साइलेंसर की। उसके अलावा कोई फालतू आवाज़ है ना तो बहुत गुस्सा आता है, बहुत इरिटेशन होता है। तो वो तो हो गई है रिजॉल्व, बाइक भी अपनी हो गई है साफ़, माइक्रोफाइबर का कवर और कवर का। तो अभी यहाँ से हम चलते हैं आगे। गाड़ी में स्पेशली हम जैसे अब गाड़ी से ट्रिप पे जा रहे हैं तो कुछ प्रिपरेशन होती है उसके लिए भी, जो कि करनी ज़रूरी है, क्योंकि हम जा रहे हैं मनाली, यहाँ पड़ी हुई है बर्फ़। तो बेटर है सारे प्रिकॉशंस लेकर चला जाए। हर प्रिपरेशन की भी मैं एक वीडियो बनाऊँगा, प्रिपरेशन की वीडियो मैं एक आध दिन में अपलोड कर दूँगा जाने से पहले, और बाकी जो ब्लॉग होगा वो हम करेंगे वापस आकर के अपलोड, ठीक है। तो यहाँ से पहुँचते हैं शोरूम। जी भाई लोग, तो हम गए थे अभी शोरूम पर, सर्विस सेंटर पर। वहाँ पर हो गई थोड़ी सी दिक्कत। वो हुई है कि हमें भैया तो मिल गए जिन्होंने ठीक करी थी, उनका नाम है मनोज। अलाइड एजेंसीज से जहाँ से मैंने बाइक ली है उसी सर्विस सेंटर से मैंने ठीक भी कराई थी, ये आवाज़ इसकी। तो वो तो मेरे को मिल गए, बट उनके मैनेजर ने उनको अलाउ नहीं करा बाहर आकर के वीडियो में आने के लिए। तो यहाँ पर ये थोड़ा सा ड्रॉबैक रह गया कि मैं उनको वीडियो में अपने आपके सामने नहीं लेकर आ पाया, वरना वो ज़्यादा अच्छी तरह एक्सप्लेन कर पाते। तो मैं मतलब थोड़ा सा अंदाज़ा बता देता हूँ कि क्या हुआ था बाइक में। जब मैं बाइक को लेकर आया था फर्स्ट टाइम, जब मैंने सर्विस के लिए दी थी, तब उन्होंने कहा था कि चेन इसकी ढीली है। तो उन्होंने चेन को देखा था, अभी तो काफ़ी ज़्यादा सही हो रखी है, तो उन्होंने इसको एडजस्ट कर दिया था, थोड़ा टाइट करा था चेन को। उन्होंने बोला था ये ढीली थी, इस वजह से आवाज़ आ रही थी, बट वो आवाज़ फिर भी ठीक नहीं हुई। उसके बाद मैंने 2-3 बार दिखाई, जैसे मैंने आपको बताया, किसी के समझ नहीं आई थी। तो फिर फाइनली मनोज भाई के समझ में आई। तो सबसे पहले तो उन्होंने, ये आप देख रहे हो यहाँ पर ये कुछ लाइंस बनी होती हैं, मैं थोड़ा क्लोज अप से दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये लाइंस देख रहे हैं, ये लाइंस बनी होती है, ये टाइमिंग के लिए होती है। तो
इससे भी बहुत बड़ी दिक्कत होती है। तो उन्होंने पहले इसको एडजस्ट करा था, ये ख़राब हो रखी थी, ये उस तरफ को जा रही थी ज़्यादा, तो इधर से आगे बढ़ रही थी, उधर से पीछे जा रही थी, ठीक है। तो जिस लाइन पर इधर है वो मतलब हिसाब रहता है इसका ना, वो मैकेनिक लोगों को ज़्यादा अच्छी तरह समझ में आता है। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हो इस तरफ ये लाइन है, दिख रही होगी अगर, तो इनको एडजस्ट करना पड़ता है। तो उन्होंने इसको जैसे तैसे करके एडजस्ट करा, तो ये काफ़ी ठीक हो गई थी, बट फिर भी पूरी तरह से ठीक नहीं हुई थी। तो उसके बाद उन्होंने इसको जब मैंने दोबारा दी तो उन्होंने क्या करा, मैं तो चला आया था, अभी मैंने उनसे पूछा कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। तो उन्होंने बताया यहाँ पर जो इसकी स्विंग आर्म होती है, ये दिक्कत थी वहाँ पर। तो उन्होंने बोला कि यहाँ पर क्या होता है, कभी कभी ना ग्रीस जो होता है वो यहाँ पर ग्रीस लगा होता है, तो वो ग्रीस कभी कभी जम जाता है। तो जब वो जम जाता है तो बाइक फिर शोर करने लगती है। तो मेन प्रॉब्लम हुई थी यहाँ पर। तो उन्होंने इसको ठीक करा, इसको खोल करके वापस से इसको लुब्रिकेट करा, ग्रीसिंग करी इसकी, काफ़ी मिट्टी उड़ रही है, करने के बाद इसकी आवाज़ ठीक हो गई। तो 2-3 रीज़न हो सकते हैं, अभी आप जैसे समझ लो कि या तो आपका चेन का इशू हो सकता है, ये टाइमिंग का इशू हो सकता है, डिस्क ब्रेक का इशू भी हो सकता है कि ये होता है ना कभी कभी ये जो इसका जो लॉक होता है डिस्क ब्रेक का, वो टाइट ज़्यादा होता है। तो जब वो चलती है बाइक तो इस पे ये टक्कर खाता हुआ चलता है, तो इसलिए आवाज़ आती है, ये भी हो सकता है। और अभी मेरे को जो नया पता लगा स्विंग आर्म का इशू, ये उसका भी हो सकता है। तो मेजरली तो सारी चीज़ें यही थी। इस बात का बड़ा दुख रहा कि मैं भैया को सामने नहीं ला पाया, वो बहुत अच्छी तरह एक्सप्लेन कर पाते, बट उनको उनके मैनेजर ने अलाउ नहीं करा। अच्छा, एक नई बात आई है, अभी ये देखो मैं रास्ते में रोक करके वीडियो बना रहा हूँ, काफ़ी ठंड हो रही है यहाँ पर, देखो कुत्ते ने भी कोट पहना हुआ है। टेम्परेचर काफ़ी हल्का है यहाँ पर, रात को लगभग 4 डिग्री तक आ जाता है, 4 से 5 डिग्री तक। देहरादून के मज़े हैं। तो अगर आप यहाँ पर रहते हो देहरादून में और आपकी बाइक में भी यही सेम इशू आ रहा है, तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप अलाइड एजेंसीज़ पे जाओ, वहाँ पर मनोज नाम के मैकेनिक है, आप उनके लिए पूछो, अगर वो आपको मिलते हैं तो उनको ये वाली वीडियो दिखाना और अपनी बाइक को ठीक करवा लेना, वो समझ जाएंगे, क्योंकि अब उनको क्लियरली पता है कि क्या क्या इशू हो सकता है। दूसरी चीज़ ये है कि आजकल अगर आपने देखा होगा न्यूज़ में, या नहीं भी देखा होगा तो मैं बता देता हूँ, क्लासिक रिबॉर्न यानी कि मेरा वाला जो मॉडल है, नया मॉडल जो आया क्लासिक का, इसके कई सारे 26,000 या 36,000 समथिंग जो मॉडल हैं, 1 सितंबर से लेकर के 5 दिसंबर तक के जितने भी इन्होंने लॉन्च करे हैं, वो रॉयल एनफील्ड ने रिकॉल कर लिए हैं। रिकॉल क्यों कर लिए हैं, उसका रीज़न ये है, अब आप सोचो कि कुछ गड़बड़ है बाइक में तभी रिकॉल करें हैं। तो गड़बड़ डुअल चैनल वाले बाइक में नहीं है, डुअल चैनल मतलब जिसमें दोनों में आगे पीछे ABS डिस्क ब्रेक लगे हुए हैं, उसमें दिक्कत नहीं है। जिसमें पीछे आपको डिस्क ब्रेक नहीं मिलते, सिंगल चैनल ABS जो बाइक आती है, सिंगल चैनल वेरिएंट जो है, दिक्कत उसमें है। जो उसका पीछे जो ब्रेक है उसमें दिक्कत आ रही थी कि वो ब्रेक प्रॉपरली काम नहीं कर रहा था, जब मारो तो वो लग नहीं रहा था, और जब नहीं लगवाना हो तो कई बार मतलब बहुत ऊपर नीचे दिक्कत थी उसमें। तो उन्होंने वो सारे मॉडल रिकॉल करे हैं, उनको ठीक किया जाएगा। अगर आपने वो वाला मॉडल बुक करा था और आपके पास डिलीवर नहीं हुआ है तो चिंता मत करो, आपको अच्छा मॉडल मिलेगा। अगर आपने ले लिया है सिंगल चैनल ABS वाला, डिलीवरी ले ली है मॉडल की, तो आप एक बार शोरूम पे जाओ और उनसे बात करो इस प्रॉब्लम के बारे में, उनको न्यूज़ पढ़वाओ, ये हर जगह लिखा हुआ है, ठीक है। और अगर आपने ये डुअल चैनल वाली ली है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से इसको चलाओ, मज़े करो, कोई दिक्कत की बात नहीं। बाकी घर चलते हैं, घर चल के एक बारी से और इसको ब्रीफिंग में कर दूँगा। सायोनारा। हाँ जी, तो हम आ गए जी घर पे। बालों की हालत देखो, हेलमेट पहन कर कैसे हो जाते हैं। तो जैसे कि मैंने वहाँ पर बताया कि भाई तो हमें मिल गए थे वो जिन्होंने बाइक ठीक करी थी, लेकिन उनको परमिशन नहीं मिल पाई कि नीचे आकर के वो ब्रीफ कर पाएँ, दिक्कत क्या थी वो मैंने आपको अभी रास्ते में बता दिया। जैसे तो आपने वो आवाज़ सुनी थी पहले, उस आवाज़ से कंपेयर कर लेना अपनी बाइक को। सेम अगर आवाज़ आ रही है आपको, अगर बहुत हल्की है, बहुत हल्की है, तो प्रोबेबली ऐसा हो सकता है कि वो मतलब चेन की ही साउंड हो। बहुत ज़्यादा हल्की है क्योंकि चेन थोड़ी बहुत आवाज़ करती है, लेकिन अगर काफ़ी ज़्यादा आ रही है, वो इतनी ज़्यादा आ रही है कि आपको इरिटेट कर रही है, तो डेफिनेटली जाओ और जा कर के दिखाओ। ये वाली वीडियो एक बारी दिखा देना, अगर उनको किसी को समझ नहीं आती है तो उनको इससे एक बारी आइडिया हो जाएगा। तो जैसे कि मैंने बताया कि मैं जा रहा हूँ मनाली, तो वैसे तो प्रिपरेशन वाली वीडियो मैं अलग बनाने वाला हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि ये 2 चीज़ हैं जो मैंने मंगा रखी हैं ऑनलाइन ऑलरेडी, तो मैंने सोचा इनको दिखा देता हूँ मैं आपको, क्योंकि ये मैंने वैसे बेसिकली मंगाई कार के लिए थी,
बट हम इसको हेलमेट पे भी यूज़ कर सकते हैं। हेलमेट पे कैसे यूज़ कर सकते हैं, ये 2 चीज़ें हैं, ठीक है। तो इनका फ़ायदा क्या है, आप इनको गाड़ी के शीशे पे और हेलमेट के अपने वाइज़र पे यूज़ कर सकते हो, ठीक। इससे क्या फ़ायदा होगा, तो पहली चीज़ तो है ये, जो कि है हमारा रेन रेपेलेंट, ठीक है। तो ये वैक्सपॉल का आता है, मैंने रिव्यूज़ पढ़े हैं इसके, अच्छे हैं। मैंने अभी तक इसको यूज़ नहीं करा, जब इसको कर लूँगा तो मैं अपना रिव्यू भी ज़रूर दूँगा। वो मैं आपको प्रिपरेशन वाली वीडियो पे देता हूँ, या फिर मनाली से जो भी हमारी मनाली की ट्रिप वाली वीडियो होगी मैं उस पर दूँगा। तो इसको हेलमेट पे भी यूज़ कर सकते हो, गाड़ी पे भी यूज़ कर सकते हो। यूज़ कैसे करना है कि आप इसको लो, ठीक है। इसको लेकर के इसके जो भी 2-4 स्प्रे हैं गाड़ी के शीशे पे बाहर की तरफ, उसको आप कर दो स्प्रे। और स्प्रे करने के बाद उसको हाथ से इक्वली फैला दो। फैलाने के बाद उसको थोड़ी देर सूखने दो। इस पर इंस्ट्रक्शंस वैसे लिखे हुए हैं। तो उसके बाद जब उस पर वो हल्की से आपको लगता है ना कोटिंग से आ जाती है जब शाइन करने, तो फिर उसके बाद आप एक माइक्रो फाइबर क्लॉथ लो। ये भी मैंने मंगवा रखे हैं माइक्रो फाइबर क्लॉथ, काफ़ी सारे मंगवा रखे हैं। मैं इसका भी लिंक डाल दूंगा, अगर इन सारी चीज़ों का डाल दूंगा, अगर आपको चाहिए हो तो आप मंगा सकते हो। तो इसमें क्या होगा, आप जैसे इसको लगा दोगे तो माइक्रोफाइबर क्लॉथ से उसके बाद थोड़ी देर बाद इसको साफ़ कर दो, क्लीन कर दो। तो तब तक कर दो जब तक वो शीशे एकदम चमक ना जाए। तो इससे क्या होगा, जब आपकी गाड़ी के शीशे पे सामने से पानी गिरेगा तो वो शीशे पर रुकेगा नहीं, ठीक है। सेम गोज़ विद योर हेलमेट वाइज़र। तो हेलमेट के वाइज़र पे भी जैसे बारिश का पानी, अब गाड़ी पे तो चलो वाइपर लगे होते हैं, साफ़ हो जाएगा। हेलमेट का क्या, हाथ से करना पड़ता है बार बार। तो उससे इससे काफ़ी हेल्प मिल जाएगी कि इससे पानी नहीं रुकेगा जब। दूसरी चीज़ है ये, ठीक है। ये इससे क्या होगा, ये एंटी फॉग स्प्रे है। अब जैसे हम हेलमेट पहन कर चलाते हैं, ठीक है। ठंड के टाइम पे क्या होता है, हमारे मुंह से गर्म हवा निकलती है, भाप निकलती है, और बाहर ठंडा होता है, तो वो एकदम ना, जैसे चश्मे पे आपने देखा होगा चाय पीते हुए एकदम धुंधला धुंधला हो जाता है, भाप सी आ जाती है। सेम ऐसे वाइज़र पे भी होता है हेलमेट के, ठीक है। तो इससे क्या होगा, इससे वो जो वाइज़र है वो उस पर स्टीम नहीं आएगी, वो भाप नहीं आएगी। सेम ऐसे ही हेलमेट पे भी और सेम इसको गाड़ी पे भी, जैसे इसको यूज़ करना है वैसे ही इसको भी यूज़ करना है। 2-3 स्प्रे करे, इक्वली उसको हाथ से रब कर दिया, फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद माइक्रोफाइबर क्लॉथ से उसको वाइप आउट कर दिया। तो ये 2 चीज़ें लॉन्ग ड्राइव पर आप जा रहे हो, या हेलमेट भी अगर आपने पहन रखा है ठंड के टाइम पे, ये बहुत काम आती हैं ये चीज़ें। ठंड से ज़्यादा है। अलेक्सा, अलेक्सा, टेम्परेचर कितना है? इस समय देहरादून उत्तराखंड में तापमान 18 डिग्री सेल्सियस है। फिलहाल तो 18 है, आज रात न्यूनतम तापमान 8 डिग्री होने 8 की डिग्री तक संभावना जाएगा है। रात को। तो नॉर्मली जाता है ये, कल तो बल्कि 6 डिग्री था, आज तो 8 थोड़ा सा गर्म ही है। तो यहीं पर इसके साथ हम वीडियो करते हैं ख़त्म। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। अब वैसे वो आप गैस का क्या ही करोगे, कि मैंने स्टार्टिंग में बोला था गैस करो कि मैं कहाँ जाने वाला हूँ। अब तो क्या ही गैस करोगे, मैंने खुद ही बता दिया कि हम मनाली जा रहे हैं। तो 27 को जाने का प्लान है, 2 को वापस आएंगे। एक उसका अलग ही ट्रैवल ब्लॉग बनेगा, होपफुली आप लोगों को पसंद आए। तो उस पर भी अपना इतना ही प्यार देना जितना आप तक देते आ रहे हो, क्योंकि दिल खुश होता है यार ऐसे ना। पता है, टाइम नहीं भी मिलता ना तो भी फिर बंदा टाइम निकालता है, जब ऐसे लाइक्स आते हैं, सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं, तो ना दिल करता है खुद से और वीडियो बनाने का और ऐसे काम करने का यूट्यूब पे। अगर आपको अच्छी लग रही है तो आपको क्या करना है, आपको एक सब्सक्राइब का बटन दबाना है, एक लाइक का दबाना है, आपको कुछ नहीं जाएगा। हमारे लिए वो बहुत बड़ी मोटिवेशन हो जाती है। लिटरली अभी मेरे 500 सब्सक्राइबर्स भी नहीं है, तो मतलब यूट्यूब की पॉलिसी के हिसाब से आई गेस 10,000 सब्सक्राइबर्स पे होता है कि आप अपना पहला चेक क्लेम कर सकते हो। 10,000 पे होता है या पता नहीं ज़्यादा पे होता है। तो 500 भी नहीं हुए अभी तो मेरे, तो पैसों से फिलहाल तो मेरे को कोई मतलब है नहीं, वो उस वहाँ तक तो पहुँचने में बहुत टाइम लगेगा। अभी ना बस उससे ही खुश हो जाता है मन कि यार लोगों को पसंद आ रही है वीडियो, लोगों को कंटेंट पसंद आ रहा है। तो प्यार अपना देते रहो, हम आपके काम करते रहेंगे। हम अपनी भी दिक्कतें सॉल्व करेंगे, उसकी वीडियो बनाएंगे तो आपकी भी सॉल्व होंगी। जैसे आज ये आवाज़ वाली होगी, और ये डेफिनेटली होगी, ठीक है। तो चलो इसी के साथ आपकी अलविदा लेते हैं। सायोनारा।